अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ उस पाक साथ से कि आप सब लोग अपने घरों में खुशआबाद होंगे। और आज आप देख रहे हैं कि आपके मुताबिक किचन में बनने जा रही है मज़ेदार सी निहारी। जी निहारी, जो कि सबसे डिफरेंट रेसिपीज़ और इसकी होती है, यानी कि बाकी मीट की तरह ये सेम प्रोसीजर से नहीं बनती, इसका डिफरेंट भी होता है, यानी इस पकाने का स्टाइल सब कुछ डिफरेंट है और ये बहुत ही मज़ेदार होती है। और साथ हो उसके कुलचे, नान, पराठे या चपाती, हर एक के साथ बहुत मज़ेदार है। और सब अब हम शुरू करते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने चिकन के पीसेस ले लिए हैं और जो कि आम साइज से ज़रा बड़े रखे हैं, उसे धोकर मैंने रख लिया है। और साथ में स्पाइसी में ले रही हूँ सूख मिर्च पिसी हुई 1.5 चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट तकरीबन 4 से 5 चम्मच है, इसमें ज़्यादा डलता है। गरम मसाला 1/2 चम्मच जी। और इसकी जो बेसिक चीज़ होती है वो सौंफ है तकरीबन 2 चम्मच। प्याज ये तकरीबन मीडियम साइज़ के 2 हैं। और जी नींबू का रस ये तकरीबन में 1 से 1.5 चम्मच है। और ज़ीरा 1 चम्मच, नमक हस्ब ज़रूरत। अब सबसे पहले मैं अपनी रेसिपी का जो आगाज़ में कर चुकी हूँ, तो उसमें सबसे पहले मैं सौंफ और ज़ीरे को दोनों को मिक्स कर ग्राइंड करूँगी। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारी रेसिपी का आगाज़ हो गया है। मैंने ज़ीरा और सौंफ को ग्राइंड कर लिया है। तो मैं और इसमें आम गोश्त की रेसिपीज़ के से ज़्यादा इसमें ऑयल यूज़ होता है। और इसमें देखें मैंने अपने कुकिंग बर्तन में ये ले लिया और ऑयल मैंने इसके तकरीबन 3 बड़े चम्मच लिए हैं। और साथ ही मैं ऐड करने लगी हूँ प्याज को मैंने ब्राउन नहीं करनी, यानी प्रॉपर फ्राई नहीं करें, सिर्फ इसे मैं सौसे करूँगी, यानी इसे एक सॉफ्ट कंडीशन में लाऊंगी। इसके बाद चिकन इसमें ऐड होगा और चिकन को से और इसका सबसे बेसिक काम जो होता है वो ये होता है कि इन्हें अच्छी तरीके से आपको पकाना पड़ता है, क्योंकि ये फौरी बनने तो और जबकि चिकन निहारी बानिस्बत बीफ और मटन के जल्दी बन जाती है और इसे गोश्त को प्रॉपर गलाना पड़ता है बाकी रेसिपीज़ की निस्बत। जी आप देख रहे हैं इसे तकरीबन 2 से 3 मिनट में रखूँगी। जी आप देख रहे हैं ये सॉफ्ट हो गई है। बस लोग जल्दी की वजह से निहारी में ये ग्राइंड करके प्याज डालते हैं ताकि क्विकली काम हो जाए, मगर फिर उन्हें शिकायत होती है कि वो टेस्ट नहीं आया जो कि बाज़ार की निहारी का था। तो जी जनाब, तो इसकी असल वजह यह है कि हम लोग अपने काम में जल्दबाजी करते हैं और ये बहुत धीमी आंच में और बहुत नहीं कहने इसके बहुत एहतियात से बनाना पड़ता है। अब इस टाइम मैं इसमें चिकन भी ऐड कर दूँगी, देखिए। और उसमें कुछ ऐड नहीं होता, घी है, चिकन है। इसे हम तकरीबन 5 मिनट आएंगे कि हमारे चिकन का कलर चेंज हो जाए। जी आप देख सकते हैं कि आज मुल्तानी किचन के अपनी मुल्तानी किचन में बनने जा रही है मज़ेदार सी निहारी। गोश्त हमारा वाइट हो चुका है, ये आप देख सकते हैं, और प्याज भी कितनी सॉफ्ट हो गई है। हमारी चीज़ का फ्लेवर उसी वक्त बनता है जब हम एक प्रॉपर वे में बना। जी अब इसमें मैं ऐड करने लगी हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट।
लेकिन मैं उसे डायरेक्ट यूज़ नहीं करूँगी इसमें पानी डालकर, क्योंकि अगर डायरेक्ट, क्योंकि ये हमारे आप देख सकते हैं ये भुनाने के टाइम पर हो चुका है। इस टाइम अगर खाली अदरक लहसुन डालेंगे तो हमारा मसाला जल जाएगा और हमारी निहारी में एक जली हुई स्मेल से आएगी और खाने को वो बदनुमा बनाएगी, ना टेस्ट अच्छा होगा ना देखने में जी। तो अब मैंने इसमें अदरक लहसुन में पानी डाला है। इससे क्या फ़ायदा होगा कि हमारे दोनों नुकसानात में से बच जाएंगे। और इसे तकरीबन मैं 4 से 5 मिनट के लिए भूनूंगी ताकि एक सॉफ्ट सा तैयार हो जाए। प्याज आप मेरे देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट वो मिक्स होना शुरू हो गई है। आप देख सकते हैं तो और इसे मैं कंटिन्यू चलाती रही हूँ ताकि प्याज अच्छी तरह इसमें मिक्स हो जाए और प्याज और अदरक लहसुन का फ्लेवर चिकन के अंदर चले जाए और एक मज़ेदार से हमारे प्रॉपर वे में निहारी तैयार हो। और इस टाइम मैं अब इसमें डालने लगी हूँ अपने फ्लेवर जी। सबसे पहले मैं डालूँगी इसमें सौंफ और ज़ीरा, जो कि मैंने बीट कर लिए, ग्राइंड कर लिया अच्छी तरह, ये देखें। और इन्हें मैं मिक्स करूँगी क्योंकि सौंफ का फ्लेवर इसमें बहुत अहमियत का हामिल होता है, क्योंकि ये निहारी की जान जी। ये देख रहे मैंने इसे कर लिया, साथ ही इसमें से नमक, हल्दी, ये वो तमाम स्पाइसियाँ डलते तो तमाम मसालों में, तमाम सालनों में ये ऐड होते हैं, मगर हर एक में जाकर ये डिफरेंट टेस्ट देते हैं, क्योंकि हम हर उसमें मुख्तलिफ वे में बनाते हैं। ये सारे तमाम स्पाइसी जो मैंने इसमें ऐड किए हैं जी, आप देख सकते हैं तमाम स्पाइसी डाल दिया। और गरम मसाला जी वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी ताकि एक बहुत ही मज़े का फ्लेवर हमारी मखनी में वो निहारी में आ जाए। ये इसे मैं और इसे कंटिन्यू चलाती रहूँगी जब तक एक प्रॉपर वे में हमारा कड़ी या उसका मसाला रेडी ना हो जाए जी। आप देख रहे हैं कि मुल्तानी किचन में जब बनने जा रही है मज़ेदार से निहारी, ये आप देखते हैं प्रॉपर ये भुना ऊपर आ चुका है, आलू ऊपर आ चुका है, प्याज ये ऑलमोस्ट हमारी हो चुकी है जी। अब ऐसा करेंगे कि इसका जो ऑयल है वो निकालेंगे, क्योंकि वो हम लास्ट में डालेंगे। ऑयल को एक बाउल में निकाल लीजिए इस तरीके से कर देखें जी। उसके बाद में हमारी रेसिपी के रुका मैंने एक बाउल में ऑयल इसका सारा ऊपर से डाली है, क्योंकि वो मैं जब ये प्रॉपर रेडी हो जाएगी यानी चिकन अच्छी तरह गल जाएगा, एक प्रॉपर इसकी शेप आएगी, मैं उस वक्त डालूँगी। तमाम 5 स्टार वगैरह होटल्स वगैरह ऐसे ही होता है, क्योंकि इससे मज़ीद हमने पानी डाला है उससे ऑयल का जो वो खूबसूरती होती है ख़त्म हो जाती है। अब मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ पानी, तकरीबन 5 से 6 गिलास इसमें मैंने पानी ऐड किया और इसे मैं हल्की आंच पर 30 से 40 मिनट के लिए पकना, क्योंकि चिकन ज़्यादा करने में टाइम नहीं लेता और ये बहुत क्विकली बन जाता है, इसलिए मैं इसे। और अगर बीफ या मटन हो उसमें तो तकरीबन 2-2.5, और जो आप किसी रेस्टोरेंट्स वगैरह या किसी भी बड़े वो खाती हैं और बहुत ही आप लोगों को मज़ेदार लगती है, उनका मेन प्रोसीजर ये होता है कि वो सारी रात हल्की आंच पर पकने देते हैं
ताकि उसका एक मज़ेदार सा फ्लेवर हो जाए। जी अब ये इतनी जो और अगर आपने अपना मुल्तानी किचन सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इतनी देर में बेल आइकन क्लिक करें ताकि वक्तन आने वाली न्यू रेसिपी आपको मिलती रहे। जैसे कि आप देख रहे हैं आपके अपनी मुल्तानी किचन में बनने जा रही है आज यखनी। तकरीबन 45 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि तमाम चीज़ें अच्छी तरह हॉल्ड हो गई है। चिकन अच्छी तरह गल गया है, कितने देखें शुक्र से कितना सॉफ्ट है हो गया है, जो कि हमारी निहारी की रिक्वायरमेंट है। अब इसका नेक्स्ट प्रोसीजर करती हूँ स्टार्ट। जी अब इसकी ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए लाल आटा। जी और अब इस बात का ख़ास रखिएगा कि इसमें कॉर्नफ्लोर या वाइट आटा मत दीजिएगा, मगर लाल आटा लीजिएगा। उसका टेस्ट और उसका फ्लेवर बहुत मज़ेदार बनता है। मैंने तकरीबन 2 चम्मच लिए हैं और साथ इसमें मैं एक पानी ऐड करूँगी और इन्हें अच्छी तरह मिक्स करूँगी ताकि इसमें किसी किस्म का लम्स ना हो, क्योंकि किसी किस्म का भी थोड़ा बहुत भी लम्स हुआ तो उससे हमारी सारी ग्रेवी ख़राब हो जाएगी। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, इसमें किसी किस्म का लम्स नहीं है, बहुत अच्छी तरह। हाँ और इस वक्त मैं इसमें सबसे पहले डालूँगी लेमन का रस। ये ऑप्शन है कि अगर आप डालना चाहें तो डालें, अगर आपको वैसे ही रखनी है तो वैसे भी आप कर सकते हैं, मगर इसमें अगर थोड़ा सा लेमन का रस शामिल हो जाए तो ये और मज़ेदार बन जाती है। जी आप देख रहे हैं इसे मैंने मिक्स कर दिया है। जी लेमन जो कि ऐड हो चुका है, आप देख चुके हैं। आप इसमें मैं थोड़ा थोड़ा आटा मिक्स करूँगी और इसे साथ साथ कंटिन्यू चलाती रहूँगी ताकि इसमें किसी किस्म का लम्स ना हो। इतना मैं डालूँगी कि ये गाढ़ा हो जाए। आप देख सकते हैं मैंने आटा मिक्स कर दिया और कितना अच्छा सुबह, और ये आप देख सकते हैं इसके कंटेंट। जी हाँ और इसकी खुशबू अल्हम्दुलिल्लाह इतनी अच्छी है ना आ रही है क्या बस दिल चाह जल्दी से रेडी हो, जल्दी से इसे चपाती और नान जिसके साथ भी आप खाना पसंद करें खाएँ। देखिए अब ये हो गया, इसमें सब कुछ डाल गया। अब इसका जो ऑयल मैंने जो निकाल कर रखा था वो अब इसके ऊपर ऐड करूँगी। ये देखें ये आप देख सकते हैं। अब मैं ये देखें कुकिंग वाइज आप देख सकते हैं कि ना बहुत ही मज़ेदार होती है। अब मैं इसे डिश आउट करने लगी हूँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी निहारी कंप्लीट हो चुकी है और इसे मैंने डिश आउट कर लिया। आप देख सकते हैं इसकी कलर, इसकी रिएक्शन से लुकिंग वाइज से कितनी मज़े की हो रही है। अब मैं इसके मीट भी चेक करवा लूँ कि वो प्रॉपर कितना गला हुआ है। ये देखें ये आप देख सकते हैं ये पूरा प्रॉपर गला हुआ है, क्योंकि ये निहारी की खासियत होती है कि उसका गोश्त और सालन की निस्बत प्रॉपर यानी बहुत अच्छी तरीके से गला होना चाहिए। और साथ में जब उसके ऊपर हो अदरक, सब्ज़ मिर्चें और नींबू और धनिया तो क्या ही बात है। इसकी खूबसूरती उसके टेस्ट में ये इजाफ़ा करती हैं। इंशाल्लाह मेरी आसान सी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अब मेरी इजाज़त है, इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।